जाओ रुक जाओ रुक जाओ। ओए होए होए भाई, इस एंगल से देखेगा आपको कि गाड़ी कितनी ज्यादा पानी के अंदर चले गई है। फोर्ड एंडेवर आ गया पानी, ऊपर ही आ रहा है, मुझे लग रहा है ऊपर आ रहा है, ऊपर आ रहा है। ओए तेरी भाई, गाड़ी के अंदर पानी आ गया हुआ, क्योंकि जो बाहर का जो लेवल है पानी का वो आधे आधे दरवाजे तक है। बस गाड़ी को कोई डैमेज नहीं होना चाहिए। उधर वो डबर है, वहाँ पे बच्चे डूब जाते हैं, पता है, उस साइड में। अच्छा, ये बहुत ही ज्यादा गंदी फंसी है गाड़ी, बहुत ही ज्यादा। और भाई इसकी रिकवरी होने स्टार्ट हो गई है। वो देखो आप पिछली साइड से यार, लेफ्ट साइड से गाड़ी। जो पिछली वाली, जो पीछे डिक्की होती है उसके ऊपर शीशे तक पानी आ गया यार। तो भाई फाइनली गाड़ी जो है बाहर निकल गई है। तो ओए होए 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 होए, ओ भाई साहब।